चलिए आज हम लोग दिखाएंगे घर में जो यूज़ होता है मोटर पानी वाला, उसका बेरिंग चेंज करके। इसका बेरिंग देखिए ख़राब हो चुका है, पूरा आवाज़ कर रहा है, साउंड कर रहा है ये पूरा। आज हम लोग इस मोटर के बेरिंग को चेंज करेंगे। सबसे पहले हम लोग इस मोटर के बेरिंग को बाहर निकाल लेते हैं। देखिए किस प्रोसेस से हम लोग बेरिंग इसका चेंज किए हैं, चला के दिखाते हैं आपको। अब इसका आवाज़ देखिए, बिल्कुल आवाज़ नहीं है इसमें। तो स्मूथ चल रहा है ये अभी। चलिए वीडियो लंबा ना हो इसके लिए हम इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। धन्यवाद।